दोस्तों, अगर आप भी कभी रेलवे स्टेशन पर गए होंगे तो आप लोगों ने भारत के किसी भी रेलवे स्टेशन में ये अनाउंसमेंट जरूर सुने होंगे। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर। दोस्तों, रेलवे स्टेशन पर अनाउंसमेंट की जाने वाली इस आवाज को सुनकर आप लोगों के दिमाग में एक सवाल जरूर आता होगा कि आखिर ये आवाज किसकी है और भारत में मौजूद सभी रेलवे स्टेशनों में इस आवाज का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। तो चलिए आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों देखिए, दरअसल भारत में किसी भी रेलवे स्टेशन पर सुनाई देने वाली यह आवाज सरला चौधरी की है। सरला चौधरी सन 1982 में भारतीय रेलवे में दैनिक मजदूरी के तौर पर शामिल हुई थी। रेलवे स्टेशन में सूचना देने के लिए सरला चौधरी के आवाज के इस्तेमाल किए जाने के बाद सरला चौधरी की आवाज ने लोगों पर इतना जादू कर दिया कि यात्री इस आवाज को रेलवे स्टेशनों पर ध्यान से सुनने लगे और इसके बाद 1986 में भारत के सभी रेलवे स्टेशनों पर सरला चौधरी की प्री रिकॉर्डेड आवाज का इस्तेमाल किए जाने लगा। अगर जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें।